कभी कभी शीशे में देखता हूँ तो एक अनजान चेहरा पाता हूँ मेरी तरफ घूरता हुआ, कई सवाल नजरों से पूछता हुआ। मैं उस चेहरे से मुंह फेर लेता हूँ। वो गुमनाम ही सही, पर मैं उसका नाम लेता हूँ। तुम चुपके से पढ़ लेना, मैं खामोशी से उसका नाम लेता हूँ। मुझे लगा वो मुझे छोड़ के जा ही चुकी है, तो कुछ रोज नफरत के नाम काट लो। शायद इसी में मेरा सुकून हो, पर मैं उससे नफरत करने लगा तो मैंने आईनों को तोड़ दिया। मैंने जिस मोड़ उसकी यादों को छोड़ा, जाने अनजाने वहीं खुद के अक्स को भी छोड़ दिया। पर उसके खुशबुएं जो कभी मैं ओढ़ नहीं पाया, अपनी प्यास लिए मेरे बिस्तर की ओर भटकने लगी। उसके आने की उम्मीद में दरवाजे वजह बेवजह बंद ही रहते थे। उसके साये की लौ मेरे बनेरे पर चलने लगी। ये नफरत किसी काम की नहीं, सिर्फ विवाद, खासकर उस लड़की के लिए जो अपनी आंखों के आगे आशियाना खोकर आपके आंगन में पलने लगे। उसकी गोद में सो जाना ही सुख है, जिसकी जुल्फों तले एक उम्र से ठहरी रातें भी ढलने लगे। उन आंखों में छिप जाना ही आजादी है, जिनमें सच्चाई सोकर सपनों की तरह जगने लगे। हमें भी जिस रोज वो उम्मीद, वो इश्क सी इबादत, वो मौसिकी सी मसीद मिली, हम भी उसी के मुरीद हो गए, जो दूरियों में भी हमें करीब मिली। वो बदनाम ही सही, पर मैं उसका नाम नहीं लेता हूँ। वो मेरा प्यार नहीं, पर मैं उससे प्यार बहुत करता हूँ। मैं सिलवट सा हूँ, दामन तेरे पे ठहर जाऊंगा हमेशा के लिए। आग सा हूँ, मौत के बाद तक साथ निभाऊंगा, पर हाथ ना लगाना, जल जाओगे। मैं मेहंदी सा हूँ, गहरा चढ़ उतर जाऊंगा, पर रिश्ते बना जाऊंगा। मैं लहरों सा हूँ, लात मारोगे कदम चूमने फिर लौट कर आऊंगा। मैं पुष्प सा हूँ, इजहारे इश्क में भी दिया जाऊंगा और मातम में भी। मैं बरसात सा हूँ, मुस्कान भी लाता हूँ बाढ़ भी। मैं मोमबत्ती सा हूँ, जलता हूँ रोशनी के लिए, पर परवानों की जान भी लेता हूँ। और तुम कहते हो कि मैं मोहब्बत के लायक नहीं, मेरी जान मैं इश्क सा हूँ, बर्बाद भी होना जानता हूँ और आबाद भी। तुम अच्छा लिख लेते हो, मुझे ऐसा लगा कि मुझे अब चलना चाहिए, कि जैसे वो दूसरे मोड़ पर बशीर बद्र जी मेरा इंतज़ार कर रहे हैं। हम थोड़ा सा आगे चलते हैं कि मैं देखता हूँ कि गालिब मेरा लिखा हुआ शेर दोहरा रहे हैं।